सो फ्रेंड्स, ये नीचे वाली बेयरिंग है, ये ऊपर वाली है, मतलब सॉरी ये नीचे वाली है, ये ऊपर वाली है, ऐसा है, दिखा दिया। इनको सही करते हैं, थोड़ा इनका डायमीटर सही करते हैं, फिर इनको बेयरिंग को अच्छा से बिठाते हैं। यहाँ पे ये यहाँ से फिसल के स्टक हो रहा है। बेयरिंग भी बदल दिया, लेकिन महीने भर में ये प्रॉब्लम शुरू हो गया। चलिए इनको ठीक करके वापस यहाँ पे थोड़ा डायमीटर छोटा करते मार मार के। फिर ये 6201 है, 6202 है। चलिए वापस फिट करके दिखाता हूँ। ऐसे करके प्लायर से थोड़ा थोड़ा दबा दिया, ऊपर वाले में भी ऐसे ही किया, थोड़ा थोड़ा दबा दिया। और एक चीज़ किया, इसके अंदर थोड़ा